अरे छोटी तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? भैया मुझे ये चाहिए खेलने के लिए। छोटी के लिए दे दो, खेलने के लिए हम नहीं देंगे। मत दो, मैं अपनी छोटी के लिए नया खिलौना बना दूंगा। चलो छोटी यहाँ से। अरे यहाँ पे ये क्या पड़ी है? तो लकड़ी है, इससे मैं छोटी के लिए खिलौना बनाऊंगा। सबसे पहले इस पे निशान बनाता हूँ और इसको आरी से काट लेता हूँ। अब इसे अच्छे से रब कर लेता हूँ। अब इस पे चिड़िया की पूरी ड्राइंग बना लेता हूँ। अब इसे काट लेता हूँ और इसके बाद में सबको फेविक्विक से एक एक करके चिपका देता हूँ। देखिए कितनी मेहनत कर रहा है, पर कोई भी इसकी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करेगा। नहीं, सब लोग मेरे भैया की वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे, तुम देख लेना। हाँ चल देखते हैं। और अब इसके सारे हिस्से को एक एक करके जोड़ देता हूँ। अब सारे हिस्से जुड़ चुके हैं। अब इस पे कलर करने की बारी है। अब इस पे कलर करेंगे। भैया येलो ब्रश। सबसे पहले इसकी चोंच को येलो कलर करते हैं। बाऊ भी ये तो बहुत अच्छा लग रहा है बाऊ। अब ये पूरा बन के तैयार हो गया और ये चल भी सकता है। थैंक यू भैया, ये तो बहुत प्यारा है।